सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने इब्ने कसीर रहम ने लिखा है हजरत उमर ऐलान करते थे मिंबर से और ताजरों को कहा करते थे الا لا يبيع في سوقنا الا من تفقه खबरदार खबरदार हमारे बाजार में कोई आदमी तिजारत उस वक्त तक ना करे जब तक उस तिजारत के मसाइल उसको मालूम ना हो और जाके खबर भी लेते थे हमारे पैगम्बर वसल्लम मदीना के बाजार से गुजरे हैं गंदम का ढेर है यूं उसको चेक करने के लिए हाथ डाला नीचे उसमें जो गंदम थी वो गीली थी आप ने फरमाया ये क्यों उन्होंने तो कहा जी बारिश हो गई थी इसलिए वो नीचे गीली रह गई ऊपर खुशक आपने फरमाया मन गश ना फल जो हम मुसलमानों को धोखा दे वो हम में से नहीं एक उसूल बता दिया जहां धोखा आ जाए और इसके लिए मुफ्ती साहब से ज्यादा धोखा देने वाले को पता होता है कि मैं जो कर रहा हूं क्या कर रहा हूं ताजर सामान बेच रहा है उसको पता है मेरे सामान में ये खराबी है, है तुम ये अच्छे तरीके न देख के नो बाद में मैं जिम्मेदार ना नहीं ये इस्लामी तरीका नहीं है इस्लाम ये कहते हैं आपको पता है कि आपके जानवर जिसको आप बेच रहे हो आपको पता है कि आपकी भैंस बकरी गाय में ये नक्श है आपको पता है जो चीज आप उठा के दे रहे हो इसमें ये कमी है लेने वाले को बता दो मेरे भाई इस कपड़े में ये खराबी है इस गंदम में ये खराबी है मैं कीमत कम करके दे रहा हूं लेना चाहते हो ठीक है नहीं ये नहीं कि जी उसने खुद देख लिया था मैं जिम्मेदार नहीं हूं ये आपका उसूल है शरीयत का नहीं ऊपर वल्ला खैर राज़िक़ीन लिख के लगा दिया अल्लाह बेहतरीन इज्त देने वाला है ये मुझे बताओ इस आयत की तोहिन कर रहा नीचे या नहीं कर रहा दुकान डालते वक्त उस्ताद जी दा पे छोड़ो बरकत खत्म हो जाए और तो बरकत आएगी आपके अमल से तीस साल चालीस साल तक आप तिजारत करेंगे जो शरीयत के मुताबिक होगी कम नफा होगा अल्लाह उसमें बरकत दे देंगे एक दिन कुरान खानी से बरकत नहीं आएगी किस रास्ते पे चल रहे हैं अलैहि वसल्लम ने खुद मामला किया मदीना में एक शख्स को देखा वो खजूर ले रहा है उसके पास उमदा किस्म की खजूर है दूसरे के पास दर्जे में जरा कम दर्जे की खजूर है मामला तय हो रहा है ये कह रहे हैं कि इस तरह करते हैं ये आला नस्ल वाली खजूर एक सा मैं आपको देता हूँ तकरीबन साढ़े तीन चार किलो और आप इसके दुगना दो सा मुझे वो वाली खजूर दे दो क्वालिटी का फर्क है ये ए ग्रेड है वो बी ग्रेड है इसका एक सा उसके दो दे दो इमाम वसल्लम सल फरमाही एक जिन्स की चीज कमी ज्यादती के साथ एक दाना और एक जरा सा छिटांक भी उसमें फर्क होगा यह मामला जायज नहीं है एक चीज है ये जब जीन्स ए को क्वालिटी को नहीं देखा जाता हाँ उसका मुतबाद शरीयत ने तरीका बताया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमने अगर ऐसा करना ही है तो तुम अपनी आमदा खजूर कीमत के बदले इसको बेच दो और जब तुम्हारे पास पैसे आ जाएं उस पैसे में फिर वो रद्दी खजूर दो गुना लेते हो तीन गुना लेते हो पैसों के बदले में होगी जीन्स बदल जाएगी बिल्कुल जायज़ यह अलैहि वसल्लम ने बताया लोग कहते हैं आजकल ज्यादातर हमारे ये नौजवान ये बड़ी धड़ल्ले से कह रहे थे जी हम इंटरनेट पर कारोबार कर रहे हैं और इसका तो मौली साहब से पूछने की जरूरत नहीं उनको तो पता ही नहीं है इसका सुनो हदीस सही बुखारी की रावी हैं सैदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह रसूल सल्हम ने फरमाया था लया तीन सी जमान बड़ी ताक़द के साथ फरमाया जरूर बिस जरूर मेरी उम्मत पर लोगों पर एक जमाना आएगा لا يبال المرء بما लायुबाल من الحلال हराल من الحرام आदमी को इसकी कोई परवाह नहीं होगी कि वो माल जो ले रहा है हलाल का है या हराम का आजकल दुनिया की तिजारत में और इस्लाम की तिजारत में बुनियादी फर्क ये है पूरी दुनिया की तिजारत की बुनियाद इस उसूल पर है कि जो चीज आपको नफा दे रही है वो जायज है जिसमें नफा आ रहा है किसी भी तरीके से आ रहा है वो जायज है इस्लाम कहते हैं नहीं नफे के शरीय उसूल है उनके मुताबिक आए तो ठीक नहीं तो जायज नहीं है इसलिए मुसलमान के लिए रुकावट है यह मर्जी नहीं होगी